गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डिस्कस रिमेनिंग पार्ट ऑफ चैप्टर 16। क्वेश्चन नंबर 12 इज इफ विड्थ ऑफ होलो सिलेंडर इज 2 सेंटीमीटर, इट्स इंटरनल डायमीटर इज 14 सेंटीमीटर एंड हाइट इज 26 सेंटीमीटर, बोथ द एंड्स ऑफ सिलेंडर आर ओपन, देन फाइंड द टोटल सरफेस एरिया ऑफ होलो सिलेंडर। टोटल सरफेस एरिया ऑफ होलो सिलेंडर, ओके। विड्थ ऑफ होलो सिलेंडर इज 2 सेंटीमीटर, विड्थ 2 सेंटीमीटर ना, एंड इंटरनल डायमीटर गिवन 14, इंटरनल डायमीटर गिवन 14 सेंटीमीटर। सो इंटरनल रेडियस, वी नो दैट रेडियस इज हाफ ऑफ डायमीटर, देयरफॉर 14 डिवाइडेड बाय 2, इट मीन्स 7, 14 डिवाइडेड बाय 2, इट मीन्स 7 सेंटीमीटर इंटरनल रेडियस। एंड विड्थ इज गिवन, विड्थ गिवन 2 सेंटीमीटर, विड्थ ऑफ होलो सिलेंडर 2 सेंटीमीटर, देन एक्सटर्नल रेडियस, इंटरनल रेडियस वी लेट आर 2 इज 7, एक्सटर्नल रेडियस मीन्स 7 + 2 = 9 सेंटीमीटर, ओके। कैलकुलेट पार्ट इज टोटल सरफेस एरिया ऑफ होलो सिलेंडर, टोटल सरफेस एरिया ऑफ होलो सिलेंडर, TSA ऑफ होलो सिलेंडर, इट मीन्स टोटल सरफेस एरिया ऑफ होलो सिलेंडर। टोटल सरफेस एरिया ऑफ होलो सिलेंडर अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी 2π × R1 + R2 × H + R1 - R2, ओके। सो 2 एज इट इज, वैल्यू ऑफ पाई इज 22/7, R1 + R2 means value of R1, we let R1 is external, bigger part, and R2 is internal, so 9 + 7. H, height given in question is 26 cm, so height is 26, R1 is 9, R2 is 7, okay. 2 into 22 as it is, 9 + 7 = 16, cancel out 7 = 4, okay. 2 × 27 × 16 × 4, solve this part, so total surface area of hollow cylinder, we get total surface area of hollow cylinder is 2816 cm² is answer, okay. 2816 cm². Width 2 cm given. Internal radius plus added external, and according to identity of total surface area of holo cylinder, answer. Next question. Question number first. Exercise 16.3. Question first. Find CSA means curved surface area, TSA means total surface area, and volume of a cone whose height is 28 cm and radius of base is 21 cm. Height equal 28 cm given and radius is 21 cm. Mention, then according to question, curved surface area, total surface area, and volume of cone, okay. Here we mention figure of cone is, okay, this one is a radius O2A
O to A is a radius. This one is a radius. Okay. Height. Height means a this one. Okay. This one is a height. And OAB. Okay. OB is a height. OA is a radius. Okay. And in cone, this one means AB. AB is a slant height. AB is a slant height. Okay, slant height. Slant height mentioned by L, radius mentioned by R, and height mentioned by H. Understood? Here given CSA curved surface area, total surface area and volume find of cone whose height H is given 28, radius is a 21 cm. Okay. So first we calculate slant height. In relation between slant height, height and radius, according to identity, L equal root H square plus R square. Slant height equal h square plus r square root. Okay, L as it is root h, value of h, height is given 28, radius is given 21. So 28 square 21 square, L as it is square, and their addition we get root 1225. Value of L equal root 1225. 1225 is root of 35. It means we get slant height L equal 35 cm. L equal 35 cm. First we calculate slant height, and then according to identity CSA of cone, curved surface area of cone, pi RL. Curved surface area of cone is identity pi RL. Okay. Pi 22 upon 7. R, radius is given 21. L is a slant height, we calculate 35. Okay, 7535. Solve out. So curved surface area of cone is 2310 cm² is answer. First answer. Second part, calculate TSA means total surface area. Okay, then we know total surface area of cone. Total surface area of cone is pi r into L plus r. Pi 22 upon 7, r 21, L slant height 35, and r 21. Okay, 7 cancel out 21 3 time. Okay, solve out. It means total surface area of cone is, we get, solve this part, we get 3696 cm². Total surface area of a cone, 3696 cm² answer. Okay, third part we calculate volume of cone. Volume of a cone. Okay, volume of a cone. Volume of cone means, according to identity, volume of cone, volume of cone 1 upon 3 pi r square h. 1 upon 3 as it is pi, value of pi is 22 upon 7, r means radius, and radius is a 21. So 21 multiply 21 multiply h means height, height is a 35. Solve out this part, it means we get volume of cone is 12,936 cm³ is a answer. Okay, unit of cube, unit of volume is cube, and unit of area is a square. Unit of area is square, unit of volume is a cube. Okay, first question complete. Second question. Second question.
सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन इज फाइंड द स्लैंट हाइट, स्लैंट हाइट मीन्स एल, ओके, ऑफ द कोन हुज वॉल्यूम इज गिवन 1232 एंड हाइट इज गिवन, एच इज गिवन, वॉल्यूम इज गिवन, ओके, वॉल्यूम ऑफ कोन इज अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी वॉल्यूम ऑफ कोन पाई आर स्क्वायर एच, सो फर्स्ट वी कैलकुलेट वैल्यू ऑफ पाई आर स्क्वायर एच इक्वल 1232 गिवन, फर्स्ट वी कैलकुलेट वैल्यू ऑफ आर, देन वी कैलकुलेट स्लैंट हाइट, स्लैंट हाइट मीन्स एल, एल मीन्स रूट एच स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर, ओके, ट्राई योर सेल्फ। क्वेश्चन नंबर थर्ड, क्वेश्चन नंबर थर्ड, फाइंड द टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन हुज डायमीटर ऑफ बेस इज 14 मीटर एंड स्लैंट हाइट इज 25 मीटर, ओके, टोटल सरफेस एरिया कैलकुलेट, डायमीटर इज गिवन, डायमीटर इज गिवन 14 मीटर, सो मेंशन डायमीटर, फर्स्ट वी कैलकुलेट रेडियस, वी नो रेडियस इज हाफ ऑफ डायमीटर, रेडियस इज हाफ ऑफ डायमीटर मीन्स डायमीटर डिवाइडेड बाय 2, 14 डिवाइडेड बाय 2 इट मीन्स 7 मीटर, वी गेट रेडियस इक्वल 7 मीटर, ओके, देन स्लैंट हाइट इज गिवन, स्लैंट हाइट, स्लैंट हाइट एल इज गिवन 25 मीटर, एल इज गिवन 25 मीटर, कैलकुलेट टी एस ए टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन, टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन मीन्स अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन, टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन इज पाई आर इंटू एल प्लस आर, पाई वैल्यू ऑफ पाई 22 अपॉन 7, आर, आर मीन्स रेडियस, रेडियस इज 7, सो मेंशन हियर मल्टीप्लाई 7, मल्टीप्लाई एल प्लस आर, एल मीन्स स्लैंट हाइट इज 25 प्लस आर, आर मीन्स रेडियस इज 7, ओके, 7 7 कैंसिल आउट 22 एज इट इज, 25 प्लस 7 32, 22 मल्टीप्लाई 32 इट मीन्स वी गेट टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन इज 704 मीटर स्क्वायर आंसर, ओके, अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन इज 704 मीटर स्क्वायर इज आंसर, अंडरस्टूड। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर इज फाइंड द कर्व्ड सरफेस एरिया एंड टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन, ओके, सी एस ए एंड टी एस ए ऑफ कोन, रेडियस ऑफ बेस इज 14 एंड स्लैंट हाइट इज 50, आर इक्वल 14 गिवन एंड एल इक्वल स्लैंट हाइट इक्वल 50 सेंटीमीटर गिवन, ओके, यूजिंग ओनली आइडेंटिटी एंड पुट वैल्यू ऑफ आर एंड एल, ओके, यूजिंग ओनली आइडेंटिटी एंड पुटिंग वैल्यू ऑफ आर एंड एल स्लैंट हाइट, ट्राई योर सेल्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन सिमिलर, फाइंड द क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, फाइंड द वॉल्यूम ऑफ राइट सर्कुलर कोन हुज रेडियस ऑफ बेस इज 6 सेंटीमीटर, आर इज गिवन 6 सेंटीमीटर, ओके, एंड हाइट इज 8 सेंटीमीटर, एच इक्वल 8, आर इक्वल 6 सेंटीमीटर गिवन, फाइंड विच पार्ट, फाइंड द वॉल्यूम ऑफ कोन, वॉल्यूम ऑफ कोन मीन्स वॉल्यूम ऑफ कोन 1/3 पाई आर स्क्वायर एच, ओके, यूजिंग आइडेंटिटी एंड ओनली ओनली पुट वैल्यू ऑफ आर एंड एच, आर एंड एच, ओके, सॉल्व आउट। नेक्स्ट क्वेश्चन सिमिलर पार्ट, क्वेश्चन सिक्स, फाइंड द रेडियस ऑफ बेस, रेडियस ऑफ बेस ए कोन हुज कर्व्ड सरफेस एरिया इज 1884.4 मीटर स्क्वायर
एंड इट्स स्लैंट हाइट इज 12 सेंटीमीटर. एल इज गिवन 12 सेंटीमीटर एंड सी एस ए इज गिवन 1884.4 मीटर स्क्वायर. ओके, फाइंड रेडियस मीन्स अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी. कर्व सरफेस एरिया ऑफ कोन, कर्व सरफेस एरिया ऑफ कोन इज 2πRH. कर्व सरफेस एरिया ऑफ कोन इज 2πRH. इट मीन्स इन 2πRH फर्स्ट वी कैलकुलेट h, देन वी कैलकुलेट r. h कैलकुलेट अकॉर्डिंग टू स्लेंट हाइट ओनली यूजिंग आइडेंटिटी एंड पुटिंग दीज वैल्यूज. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7. क्वेश्चन नंबर 7 इज फाइंड द हाइट ऑफ द राइट सर्कुलर कोन ऑफ स्लैंट हाइट इज 25 सेंटीमीटर. स्लैंट हाइट मीन्स एल इज गिवन, वैल्यू ऑफ एल इज 25 सेंटीमीटर गिवन एंड एरिया ऑफ इट्स बेस इज 154. एरिया ऑफ बेस इज 154. इट मीन्स अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी मेंशन ए फिगर दिस वन ना. ओके, स्लैंट हाइट, स्लैंट हाइट मीन्स दिस पार्ट इज गिवन 25 सेंटीमीटर. एल इक्वल फाइंड हाइट, हाइट इज कैलकुलेट सो ए ओ बी. ए ओ मीन्स दिस वन इज कैलकुलेट, दिस वन इज ए कैलकुलेट. ओके, एंड एरिया ऑफ इट्स बेस, एरिया ऑफ इट्स बेस, बेस मीन इट्स बेस इज ए सर्कुलर, इट्स बेस इज ए सर्कुलर एंड एरिया ऑफ सर्कल इज गिवन 154. सो एरिया ऑफ बेस, एरिया ऑफ बेस इज गिवन 154 एंड एरिया इज बेस ऑफ एरिया इज सर्कुलर एंड एरिया ऑफ सर्कल वी नो दैट एरिया ऑफ सर्कल, एरिया ऑफ सर्कल इज ए पाई आर स्क्वायर. ओके, पाई आर स्क्वायर इक्वल 154, पाई आर स्क्वायर इक्वल 154. हियर फर्स्ट वी कैलकुलेट वैल्यू ऑफ आर स्क्वायर, आर स्क्वायर एज इट इज 154 एज इट इज, वैल्यू ऑफ पाई 22 अपॉन 7. ओके, रिप्लेस ऑन अदर साइड, चेंज 22 कैंसिल आउट 154 बाय 7 टाइम. इट मीन्स वैल्यू ऑफ आर स्क्वायर 7 मल्टीप्लाई 7 मीन्स 49. वैल्यू ऑफ आर स्क्वायर इज 49. वैल्यू ऑफ आर स्क्वायर इज 49. सो आर इक्वल 7 सेंटीमीटर. टेकिंग स्क्वायर रूट ऑन बोथ साइड आर इक्वल 7 सेंटीमीटर. ओके, कैलकुलेट आर, देन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन फाइंड द हाइट. वी कैलकुलेट हाइट आर, वी कैलकुलेट, वी कैलकुलेट आर, आर इज 7 एंड स्लैंट हाइट इज गिवन 25. ओके, देन अकॉर्डिंग टू आइडेंटिटी, according to identity we know that l square equal h square plus r square. Slant height is square equal height square plus radius square. Okay, we calculate value of h na, so h square equal l square, r transforming on other side, so sign change, minus l square minus r square, l square minus r square equal h square. H square as it is, L, L means slant height and slant height given in question 25, so 25 whole square minus as it is, R, R means radius, we calculate radius is 7, so put here R equals 7, it means 7 whole square. H square as it is, 25 into 25, 625 minus 7 into 7, 49. Therefore, value of h is 24. Calculate this part. So, we get height, height of cone is 24 centimeter answer. Height is 24 centimeter answer. Okay,
थैंक्स।